Hi friends, I am Praveen Gurke and I welcome you all on my YouTube channel. So in last lecture, we will study how to separate the circular and hyperbolic function into real and imaginary part. और आज का जो लेक्चर है उसमें हम कल का ही पार्ट कंटिन्यू करेंगे. We take some more example on the separation of सर्कुलर एंड हाइपरबोलिक फंक्शन इन टू रियल एंड इमेजिनरी पार्ट. सो वी डायरेक्टली कंसिडर द नेक्स्ट एग्जाम्पल बेस्ड अपॉन द प्रीवियस टॉपिक. सो एग्जाम्पल इज प्रूव दैट टैन इनवर्स ऑफ ई टू द पावर आई थीटा इज इक्वल टू एन पाई बाय टू प्लस पाई बाय फोर प्लस आई बाय टू लॉग ऑफ टैन पाई बाय फोर प्लस थीटा बाय टू. सो वी ट्राई टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम. सोल्यूशन, सो इफ यू ऑब्जर्व दिस इक्वेशन then we have to find the value of tan inverse of e to the power I theta, which is given by this result. And clearly here we indicate that this term represent the real part and this term represent the imaginary part of this complex number. Means here we have to separate this complex number into real and imaginary part. So for simplicity, we consider as suppose x and we consider this number as y, and our aim is to find the value of x and y. So we consider tan inverse of e to the power I theta is equal to x plus I y. Okay, so from this equation we get e to the power I theta equal to tan x plus I y. This again can be written as tan x plus I y equal to, now by Euler's formula, e to the power I theta can be written as cos theta plus I sin theta, since e to the power I theta equal to cos theta plus I sin theta. Actually, we get the one relation, that is tan x plus I y is equal to cos theta plus I sin theta. And I told you in earlier lecture that when the problem comes with tan, then we have to consider its conjugate also. तो इसीलिए हम क्या करेंगे, अगर tan के problem है तो उसके साथ उसका conjugate भी लेना है. तो हम एक second term consider करेंगे जो रहेगी tan of x minus I y. And the value is given by cos theta minus I sin theta. Now, method तो आपको मालूम है कि हमें एक बार इसको add करना है और एक बार आपको subtract करना है. So first, so let tan one times add this number, we get x plus I y plus x minus I y. Now tan a plus b. The result is given by tan A plus tan B upon 1 minus tan A into tan B. कल ही हमने ये result देखा था, tan A plus B equal to tan A plus tan B 1 माइनस tan A into tan B. और अगर यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे माइनस रहेगा, यहाँ पे प्लस रहेगा. सो विच इज इक्वल टू, नाउ tan x plus i y की वैल्यू कितनी है, cos theta plus i sin theta. और इसकी वैल्यू है cos theta minus i sin theta upon 1 माइनस cos theta plus i sin theta cos theta minus I sin theta. Now I sin theta get cancelled. So we get 2 cos theta upon 1 minus A plus B. A minus B is A square minus B square. Okay. So we get this term. So this can be written as 2 cos theta upon 1. Now this I square is minus 1. So we get
cos square theta plus sin square theta. Okay. So after that, what we will get? So by solving this, we get on left hand side tan I by I will get cancelled. So we get tau 6 equal to 2 cos theta upon 1 minus 1. That is 2 cos theta upon 0. And 1 upon 0 is infinity. Means we get tan 2x equal to infinity. So value of tan 2x is indetermined. So but we have to find the value of x. Now we also know that tan 90 equal to infinity. So this can be written as is equal to tan pi by 2. Again, we also known as tan 3 pi by 2 is equal to again infinity. Tan 5 pi by 2 is equal to again infinity. So in general, this can be written as tan n pi plus pi by 2. So if you put n equal to 0, then tan pi by 2, that is infinity. If you put n equal to 1, then 3 pi by 2, 2, 5 pi by 2, 7 pi by 2. So in general, tan n pi plus pi by 2 is equal to infinity. So if you compare first and last, we get tan 2x equal to tan n pi plus pi by 2. Tan 10 get cancelled. So tau 6 equal to n pi plus pi by 2. So here x equal to n pi by 2 plus pi by 4. You can check the answer here. Actually, we have to prove that tan inverse of equal to e to the power I theta is equal to this value. We consider as x. X is a real part and the real answer is n pi by 2 plus pi by 4 and we get the same value. X is equal to n pi by 2 plus pi by 2. Means the half problem is done. Now, we just find the values of y. So, again, for this to find the value of y, we consider tan a minus b. So next, consider tan x plus iy minus x minus iy. Now formula for tan a minus b is tan a minus tan b upon 1 plus tan a into tan b. So we get tan a minus tan b upon 1 minus tan a into tan b, which is equal to, now tan x plus i y equal to cos theta plus I sin theta, and tan x minus i y is equal to cos theta minus I sin theta. So we put the values here, cos theta plus I sin theta minus cos theta minus I sin theta upon 1 minus cos theta plus I sin theta into cos theta minus I sin theta. So cos theta cancel, I sin theta minus minus plus I sin theta is 2I sin theta upon 1 minus A plus B, A minus B, A square minus B square. We get this one. When we solve this term, we get I square equal to minus 1. अगर हमने इसको आगे सॉल्व किया तो हमको क्या मिलेगा? पहले लेफ्ट हैंड साइड में देख लेंगे हम, तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या बचेगा? तो लेफ्ट हैंड साइड में बचेगा tan of x, x cancel, i y minus minus plus i y is 2i y is equal to, इधर मिलेगा हमको 2y sin theta upon 1 minus cos square theta plus sin square theta. Actually there is one mistake. तो फॉर्मूला इज यहाँ पे प्लस होना, वी गेट
वन प्लस कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा. नाउ कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा इज वन एंड वन प्लस वन इज टू, तो वी गेट टू आई साइन थीटा अपॉन टू, टू टू गेट कैंसल, द रिक्वायर्ड आंसर इज टेन टू आई वाई इज इक्वल टू आई साइन थीटा. Now actually we have to find the values of y, and we know what is the value for y. The value of y is given by 1 by 2 log of tan pi by 4 plus theta by 2. ये value आपको निकालना ही है. तो वह कैसे निकालेंगे अभी? तो again हमने ये formula use किया है, tan ix equal to i tan x. We know this result. तो ये result आप use करेंगे तो क्या मिलेगा हमारा? I बाहर निकल जाएगा. tan h 2y is equal to I sin theta. I get cancel. So tan h 2y equal to sin theta. So what is the value for twice y? It becomes tan h inverse of sin theta. Now again we have to solve this equation. तो मैंने आपको कल जो प्रूफ थे उसमें बोला था कि आपको ये रिजल्ट प्रूव भी करनी है और इसका इक्वेशन भी आपको याद रखना है, क्योंकि कहीं ना कहीं पर ये यूज आएगा. तो हमारे पास एक फार्मूला था कल, हमने जो प्रूव किया था tan इनवर्स ऑफ x इक्वल टू 1 बाय 2 log ऑफ 1 प्लस x अपॉन 1 माइनस x. तो इससे और इसको कंपेयर करेंगे तो x की जगह पे क्या है हमारे पास? साइन थीटा है. तो यहाँ पे हम पुट करेंगे वो वैल्यूज, तो वी गेट ट्वाइस y इक्वल टू 1 बाय 2 log ऑफ 1 प्लस साइन थीटा अपॉन 1 माइनस साइन थीटा. Actually the answer is in tan, so we have to change the sine and cos to the tan, so we make the some adjustment here, 1 by 2 log. Now we know that what is meant by 1. 1 is equal to cos square theta plus sin square theta equal to 1, and if we consider the regarding the half angle formula, we can also written as cos square theta by 2 plus sin square theta by 2 equal to 1, because there is a sin theta and we know that the half angle formula for sin theta is 2 sin theta by 2 into cos theta by 2. Therefore all the angle must be in half angle, so we can use the identity here, cos square theta by 2 plus sin square theta by 2 equal to 1. So by putting this value we get cos square theta by 2 plus sin square theta by 2 minus sin theta is equal to 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 अपॉन सेम हियर कॉस स्क्वायर थीटा बाय टू प्लस साइन स्क्वायर थीटा बाय टू प्लस टू साइन थीटा बाय टू इंटू कॉस थीटा बाय टू. सो ट्वाइस वाई इज इक्वल टू 1 बाय 2 लॉग ऑफ, नाउ इफ यू यूज द फार्मूला ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस ट्वाइस ए बी, इट इज ए प्लस बी स्क्वायर. सो कॉस थीटा बाय टू प्लस साइन थीटा बाय टू होल स्क्वायर अपॉन हियर ए माइनस बी बाय कॉस थीटा बाय टू साइन थीटा बाय टू होल स्क्वायर. हियर वी यूज द फॉर्मूला दैट इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इज ट्वाइस ए बी, दैट इज ए प्लस बी स्क्वायर एंड ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस ट्वाइस ए बी, दैट इज ए माइनस बी स्क्वायर. सो आफ्टर दैट इफ यू सी दैट द स्क्वायर ऑफ द न्यूमरेटर एंड स्क्वायर ऑफ द डिनोमिनेटर कैन बी कंबाइन, इसको हम कंबाइन कर सकते हैं. तो इसको कंबाइन करने के बाद हमको मिलेगा ट्वाइस वाई इज इक्वल टू 1 बाय 2 लॉग ऑफ कॉस थीटा बाय 2 प्लस साइन थीटा बाय 2 अपॉन कॉस थीटा बाय 2 माइनस साइन थीटा बाय 2 होल स्क्वायर. नाउ अगेन वी नो दैट लॉग ऑफ ए रेज टू द पावर एम इक्वल टू एम लॉग ए, ये रिजल्ट हमारे पास है. तो ये रिजल्ट हम यूज करेंगे तो पावर सामने आ जाएगा, तो ये मिलेगा आपको 1 बाय 2 इंटू 2 लॉग ऑफ कॉस थीटा बाय 2 प्लस साइन थीटा बाय 2 अपॉन कॉस थीटा बाय 2 माइनस साइन थीटा बाय 2, टू टू गेट कैंसल, सो वी गेट ट्वाइस वाई इक्वल टू लॉग ऑफ cos theta by 2 plus sin theta by 2 upon cos theta by 2 minus sin theta by 2. तो यहां तक तो आ गया.
लेकिन एक्चुअली हमारा जो रिजल्ट है उसमें हमको चाहिए टैन। एंगल हमने एडजस्ट क्यों किया है, क्योंकि यहाँ पे एंगल भी आपको हाफ चाहिए, तो यहाँ पे कंप्लीट एंगल था इसलिए हमने यहाँ पे हाफ एंगल यूज किया। अभी टैन चाहिए तो टैन तो लाना है, अभी टैन मारू मैं आपको कैसे आएगा, साइन अपॉन कॉस कैन बी रिटन एज टैन। तो यहां से क्या करूंगा मैं, लॉग ऑफ ऊपर के टर्म में से मैं कॉस थीटा बाई टू कॉमन निकलता हूँ, तो यहाँ पे बचेगा वन प्लस साइन अपॉन कॉस इज टैन। सिमिलरली डिनोमिनेटर से भी हम वो कॉमन निकालेंगे, तो यहाँ पे बचेगा वन माइनस साइन अपॉन कॉस इज अगेन टैन एंड दिस कॉस कॉस गेट कैंसल। सो व्हाट वी विल गेट, हमको मिलेगा कॉस ऑफ वन प्लस टैन थीटा बाई टू अपॉन वन माइनस टैन थीटा बाई टू। चेक करेंगे एक बार वो आंसर मिल जाएगा, तो ये वाई का वन बाय टू, तो वन बाय टू तो इधर आएगा ही, लेकिन यहाँ पर टैन थीटा बाई टू प्लस पाई बाय फोर है और एक ही टैन है, यहाँ पे तो ऊपर भी टैन है नीचे भी टैन है, तो यहाँ पे हमको एक और एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। अगर आपको मालूम होगा तो वी नो दैट टैन पाई बाय फोर इक्वल टू वन, द वैल्यू ऑफ टैन बाय फोर टैन पाई बाय फोर इज इक्वल टू वन। सो अगर उसको एडजस्ट करेंगे हम तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, लॉग ऑफ वन कैन बी रिटन एज टैन पाई बाय फोर टैन थीटा बाय टू अपॉन वन माइनस टैन पाई बाय फोर इंटू टैन थीटा बाई टू। एक्चुअली टैन पाई बाई फोर इज इक्वल टू, अगर वन है तो ये वन की जगह पे हमने टैन पाई बाई फोर रख दिया, टैन थीटा बाई टू एज इट इज वन एज इट इज, और यहाँ पर टैन थीटा बाई टू इंटू वन तो होगा ही, तो वन इक्वल टू टैन बाई फोर। किस लिए यूज किया, क्योंकि ये यहाँ पे एक फार्मूला बनेगा टैन ए प्लस टैन बी अपॉन वन माइनस टैन ए इंटू टैन बी, और आपको वो रिजल्ट तो मालूम है क्योंकि वो रिजल्ट हमने अभी किया, टैन ए प्लस टैन बी अपॉन वन माइनस टैन ए इंटू टैन बी का आंसर क्या होता है, टैन ए प्लस बी। So by using this result, we can write this term as, which is equal to log of tan a मतलब pi by 4 और b मतलब theta by 2। ये होगी हमारी twice y की value। So what is value of y? 1 by 2 log of tan pi by 4 plus theta by 2। तो यहाँ पे जो है हमारा जो y चाहिए था हमको, वन बाय टू लॉग ऑफ टैन पाई बाय फोर प्लस थीटा बाय टू, वो मिल गया। सो देयर फोर तो हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, सो देयर फोर टैन इनवर्स ऑफ e टू द पावर आई थीटा, इसको हमने कंसिडर किया था एक्स प्लस आई वाई, और हमारे पास जो एक्स की वैल्यू हमको मिली है, द वैल्यू ऑफ एक्स इज गिवन बाय यन पाई बाय टू प्लस पाई बाय फोर, यन पाई बाय टू प्लस पाई बाय फोर प्लस आई इंटू द वैल्यू ऑफ y इज वन बाय टू लॉग ऑफ टेन पाई बाय फोर प्लस थीटा बाय टू, और इधर की साइड में टेन इनवर्स ऑफ e टू द पावर आई थीटा। प्रूफ में लास्ट में देख लेंगे कि वही आंसर है क्या, तो एन पाई बाय टू प्लस पाई बाय फोर प्लस आई बाय टू लॉग ऑफ टेन पाई बाय फोर प्लस थीटा बाय टू, मतलब वही आंसर हमको मिल गया। तो हेंस प्रूफ बहुत ही लेंदी प्रॉब्लम है, थोड़ा कैलकुलेशन है, लेकिन इसमें डिफिकल्टी वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि अगर आपने मुझे, मैंने आपको कभी बताया था कि टैन के प्रॉब्लम में ध्यान में रखना है आपको कि उसके नियर अबाउट सेम दूसरा इक्वेशन आपको लेना है माइनस करके, और एक बार उसको ऐड करना है, एक बार आपको उसको सब्ट्रैक्ट करना है, और प्रॉब्लम के हिसाब से फिर हमको उसको एडजस्ट करना है। तो इस टाइप में प्रॉब्लम आप कर सकते हैं। सो अभी हम यहीं पे रुकेंगे, अगले लेक्चर में लगेगा तो और एक प्रॉब्लम उसका ले लेंगे हम। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।